सिल्ट एंड क्ले कंटेंट टेस्ट। एक और क्रूशियल टेस्ट है सिल्ट एंड क्ले कंटेंट टेस्ट। सैंड को एक जार में पानी के साथ मिक्स करें, वाइगरसली शेक करें और इसको सेटल होने दें। सैंड रिलेटिवली क्विक सेटल हो जाएगा, जबकि सिल्ट और क्ले पार्टिकल ज़्यादा टाइम लेंगे। इन कंक्लूजन, अपने कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के लिए बेस्ट सैंड चूज़ करते टाइम अपने स्पेसिफिक नीड्स को कंसिडर करें। रिवर सैंड प्लास्टरिंग के लिए एक्सेलेंट है, जबकि क्रस्ट स्टोन सैंड या एम सैंड एक वर्सटाइल अल्टरनेटिव है जिसमें डिफरेंट पर्पस के लिए डिफरेंट ग्रेड्स है। और याद रखें, ऑन साइट सैंड क्वालिटी टेस्टिंग इसेंशियल है।